दोस्तों, अंडित गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चिकित्सा में आज मैं आपको जो लोग खर्राटे लेते हैं उनको तो मालूम पड़ता नहीं है, और उनके पास में जो सोते हैं उनकी नींद खराब हो जाती है। उनको इधर करो वो खर्राटे लेते ही रहते हैं, और कोई तो इतने ज़ोर से खर्राटे लेते हैं कि इस रूम के अंदर उस रूम के अंदर आवाज़ आ जाती है। खर्राटे ये क्यों लेते हैं, थोड़ा मैं इसकी आपको जानकारी देता हूँ। अब मुझे भी पता नहीं कि भी खर्राटा आता है या नहीं आता है, बाकी मेरा ख्याल है नहीं आता तो हाँ मालूम पड़ जाता। हाँ, सोते वक्त सांस के साथ तेज आवाज़ यानी वाइब्रेशन आना इस खर्राटे कहलाता है। खर्राटे लेना साधारण सी परेशानी है, लेकिन जब ये बीमारी का रूप ले लेती है तो गंभीर समस्या बन जाती है। सांस लेने में बार बार रुकावट होने पर शरीर में ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता है, जिससे बीपी बढ़ जाता है। शरीर में ऑक्सीजन कम होते ही दिल को ऑक्सीजन के लिए ज़्यादा प्रेशर लगाना पड़ता है। जब यह समस्या बढ़ जाती है तो हार्ट अटैक भी हो सकता है। कई बार व्यक्ति रात को नहीं सोता है, लेकिन सुबह पता चलता है कि हार्ट अटैक से मौत हो गई। इसकी वजह सांस की यह दिक्कत हो सकती है। कई बार खर्राटों की समस्या दिमाग पर भी असर डालती है। शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा कम होने और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने से दिमाग पर बेवजह दबाव बढ़ जाता है, जिससे स्ट्रोक्स की आशंका काफ़ी बढ़ जाती है। कई बार खर्राटे हल्की आवाज़ में आते हैं, लेकिन अक्सर ये आवाज़ें इतनी तेज़ और कठोर होती है कि साथ सोने वाला शख्स की नींद उड़ा देती है। खर्राटों का इलाज समय पर न किया जाए तो ये स्लीप एपिया की वजह बन सकता है। इसके जो लक्षण हैं, सुबह उठने पर गले और नाक का सूखा होना, दिन के समय भी नींद महसूस होना, छोटे छोटे कामों के बाद भी थकान महसूस होना और आलस्य आना, गले और नाक में तेज आवाज़ निकलना, सोते वक्त मुंह खुल जाना और हवा निकलना। वजह है यानी कारण, कई बार लोग पीठ के बल सोते हैं, जिसमें जीभ पीछे की तरफ हो जाती है। तालू के पीछे थोड़ा सा लटका हुआ जो मांस पर जाकर लग जाती है, जिससे सांस लेने और छोड़ने में रुकावट आने लगती है। इससे सांस के साथ आवाज़ और वाइब्रेशन होने लगता है। नीचे वाले जबड़े का छोटा होना भी खर्राटे आने का एक कारण हो सकता है। जब व्यक्ति जबड़ा सामान्य से छोटा होता है तो लेटने पर उसकी जीभ की तरफ हो जाता है और सांस की नली की ब्लॉक कर देती है। ऐसे में सांस लेने और छोड़ने के लिए प्रेशर लगाना पड़ता है, जिसका कारण वाइब्रेशन होता है। नाक की हड्डी टेढ़ी होना और उसमें मांस बढ़ जाना, इसमें भी सांस लेने में प्रेशर लगाना होता है। उपाय और कुछ उपचार, एक तो सोने की पोजीशन बदलें, नशे वाले पदार्थों से दूर रहें, तकिए के कवर बदलते रहें, रात के समय हल्का खाना खाएं, गले की रेगुलर एक्सरसाइज करें, खूब पानी पिएं और शरीर को हाइड्रेट रखें। नाक की हड्डी में समस्या हो या फिर मांस बढ़ा हो तो डॉक्टर को दिखाएं। कई बार प्रेगनेंसी में वज़न बढ़ने या सोने की स्थिति
सही न होने पर भी खर्राटे आते हैं। ऐसे में करवट लेकर सोना चाहिए। पीठ के बल सोने की बजाय करवट लेकर सोएं। इससे सांस की नली में रुकावट नहीं होगी। सोते समय सिर को थोड़ा ऊंचा करके सोएं। इससे आपकी जीभ और सांस की नली में रुकावट नहीं आएगी। अगर खर्राटे आने का कारण ज़्यादा वजन है तो समय रहते वजन को कंट्रोल करें। जिम ज्वाइन करें। नियमित योग और एक्सरसाइज करने से वजन को कंट्रोल किया जा सकता है। ये खर्राटे का मतलब इसकी वैसे कोई दवा नहीं है, बस ये उपाय हैं, तो इनको काम में लें तो बेहतर रहेगा। हाँ, खर्राटे भी एक आदमी के लिए अभिश्राप है। अभी ये शरीर ऐसा ही है, भगवान ने जिसको जैसा, लेकिन ये सत्य है कि जो व्यक्ति मोटे होते हैं, जिनका पेट मोटा होता है, तो अधिक खर्राटे उनको ही आते हैं। लेकिन कई दफ़े ऐसा भी देखा गया है कि जो बिल्कुल दुबले पतले हैं उनको भी खर्राटे आते हैं। कई बच्चों को भी खर्राटे आते हैं। तो इसका कोई पक्का वो नहीं है कि इसकी वजह है क्या है। और मैं एक आपको इसका घरेलू उपाय बताता हूँ, तो वो बहुत आसान है, आप करें तो उससे आपके एक तो खर्राटों के अंदर लाभ मिलेगा, दूसरा आपकी निगाह है ये तेज होगी, तीसरा आपके दिमाग के अंदर स्ट्रेस है वो कम होगा, चौथा आपकी जो श्वास नलिका है वो अवरुद्ध नहीं होगी, पांचवा छठा कुल मिलाकर के उससे लाभ ही लाभ है। मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए यह इस पे पढ़ सकते हैं आप। इस पे लिखा है मामरा। ये मामरा बादाम का तेल है। मामरा बादाम का भाव है 3,500 रुपया किलो। और ये जो अमेरिकन बाज़ार में जो ये बादाम खाते हैं लोग छील छील के और सोचते हैं कि हम बादाम खा रहे हैं, ये घास खा रहे हैं। इसका भाव है 600 रुपये किलो। तो उसका तेल ही बाज़ार में बिकता है, वो कोई काम नहीं करता, एक तेल है। मन को तसल्ली है कि हम बादाम का तेल लगाते हैं। तो अगर नाक में डालना है तो आपको मामरा बादाम का तेल लेना होगा और रात को सोते वक्त 2-2 बूंद, इस नथुने में 2 बूंद, इस नथुने में 2 बूंद डाल के और थोड़ा सा इतना करके आप सो जाएं। आपको बार बार जुखाम नहीं होगा। आपकी नाक अगर अवरुद्ध होती है, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, वो नहीं होगी। इसके लाभ ही लाभ हैं, कितने बताऊं, उससे ज़्यादा लाभ है। लेकिन ये तेल आपको, सवाल ये है कि अब बात वही आती है, मैं कुछ भी नहीं कहूँगा, बाज़ार के अंदर तो आपको ये मिलेगा नहीं। अब आप अपने यत्न से प्राप्त करें। और मुझे कहने में कोई शर्म नहीं, मैं मामरा का तेल बनाता हूँ और कभी झूठ का सहारा नहीं लूँगा। जैसा होगा वैसा ही। इसकी खुशबू ही अलग होती है और इसका जायका ही अलग होता है और इसकी तासीर ही अलग होती है। अब वो भी बादाम है, वो भी बादाम है। तो जैसे बाज़ार के अंदर घी आपको 450 में भी गाय का मिलेगा, 700 में भी मिलेगा
और 2000 के अंदर भी मिलेगा। सब यही कहेंगे कि ये गाय का घी है। तो हर चीज़ के अंदर ये ऐसा होता है। अब बाज़ार के अंदर मामरा का कोई पैसे वाले होते हैं, मामरा बादाम के अंदर 1-2 दाना कड़वा निकलता है, तो जब उसकी मिठाई बनती है तो उसका कोई पता नहीं चलता है। और छील के खाने में जब कड़वा हो तो उस एक आध दाने को फेंक देना चाहिए, उसे कदापि नहीं खाना चाहिए। और इतनी होती है मामरा बादाम, और इसको बड़े आदमी काम में लेते हैं। तो कौन बड़े कौन छोटे, जो चीज़ बेहतर क्वालिटी है वो तो बेहतर रहेगी। अभी बाज़ार के अंदर गया तो इतने एप्पल आ रहे हैं, कितने अंडे के बराबर एप्पल आ रहे हैं, तो वो 40 रुपये किलो के हैं, वो भी एप्पल है। और जो बड़ा एप्पल आता है हिमाचल का, वो 100 रुपये किलो है। अब थोड़े दिनों में एक डिलीशन बोल करके सुपर एप्पल आएगा कश्मीर का या कहीं का, वो सबसे किंग है। तो ये तो भगवान ने ही बना दिया, फर्क तो मैं क्या करूं, इसका कोई उपाय नहीं है। अब अरे इतने कोई समझते भी नहीं है, बादाम ही बादाम। हाँ, बाजार से बादाम जो नहीं समझते हैं, मैं भी नहीं समझता था पहले, मैं झूठ नहीं बोलता। बहुत अच्छी बादाम है ये, मोटी मोटी बादाम है, बड़े चाव से चबाता था। मुझे पता नहीं कि ये इससे भी बढ़िया होती है। हाँ, तो ऐसे कई लोगों को पता नहीं होता। हर चीज़ की जानकारी होना कोई आवश्यक नहीं है हर व्यक्ति के लिए। और ये जो बादाम आती है अमेरिकन कैलिफोर्निया की, तो बेशक आप खाइए, कोई दिक्कत नहीं, नुकसान तो कुछ होगा नहीं, कुछ न कुछ फ़ायदा ही करेगी। हाँ, और मिठाइयों में इत्यादि चीज़ों के अंदर इसी का ही प्रयोग होता है। एक मैं आपको और बताता हूँ नुस्खा जो खर्राटों के अंदर आराम पहुँचाता है। वो होता है काजू का तेल। काजू का तेल, उसका रंग भी ऐसा ही होता है। काजू का तेल को बनाने की एक विशेष प्रक्रिया होती है, हर आदमी के बस का नहीं। अगर कोई काजू का तेल बनाता है तो वो मुझसे संपर्क करे, मैं उससे ले लूँगा अगर मैं संतुष्ट हुआ तो। काजू का तेल बहुत ही मुश्किल से बनता है, और उसके जो फ़ायदे हैं, 2-2 बूंद नाक में डालने से खर्राटों में आराम और कई फ़ायदे वो हैं। उसके अलावा काजू का तेल आँख में 1-1 बूंद डालने से जो ये बीमारी होती है रतौंधी फतौंधी या जो भी, तो उसमें आराम देता है। याद रखें, 1-1 2-2 बूंद डालें तो आपको घंटे 1.5 घंटे तक हल्का धुंधला दिखेगा। लेकिन आँख में जब भी डालें कि आपको 100% काजू का तेल हो, नहीं तो ये मामला आँखों का है। ये मैं आपको पहले ही वार्निंग दे देता हूँ। दोस्तों, आज का वीडियो इतना ही। अब घर जाके और रोटी खा के खर्राटे लें। हाँ, बरसात में और क्या करें, खर्राटे ही तो लेना। गम दिए मुस्तकिल कितना नाजुक है दिल, ये न जाना हाय हाय जालिम जमाना। गम दिए मुस्तकिल कितना नाजुक है दिल, ये न जाना
हाय हाय रे जालिम जमाना। सैगल साहब ही थे।